دا شزینه خود شنگر ندی ده با وجود آچه دیمیش آقا سیک چه تا نرسد. 175 children had already been murdered by US drone strikes in Pakistan. One of the things we heard from several people is that they didn't know what America was before drones. And now what they know of America is drones and terror. 6 seconds before missile impact, something runs around the building. I believe there was a child killed. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کھرا سچ. آپ دیکھ رہے تھے ٹریلر ایک ڈاکیومنٹری فلم کا، ڈرون وارز کا. اس کی ایگزیکٹو پروڈیوسر ہیں جمائمہ خان، اور اگلے دو ہفتے کے اندر یہ پوری ورلڈ میں ریلیز ہونے والی ہے. اور بڑی یعنی پروبنگ قسم کی فلم ہے، اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ڈرون حملوں میں کتنی معصوم اور بے گناہ لوگوں کی جان لی جاتی ہے. تھینک یو جمائمہ خان. آج ہمارے گیسٹ جو ہیں وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، جب بھی وہ ہمارے شو پہ آتے ہیں ہمارے شو پہ کی رونق بن جاتے ہیں. لیکن ان کو میں نے شروع کرنے سے پہلے دو تصاویر آپ کو دکھانی ہے. ایک تو یہ میرے ہاتھ میں ہے، یہ پریزیڈنٹ اوباما کی اور میاں نواز شریف کی، جو کندھے پہ ان کے ہاتھ رکھ کے تھپکی دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں چل کاکا جا، ان کام کر جو میں تن کیا، شاباش بول نہ جائیں. اور دوسرے میں آپ دیکھیں کہ میاں نواز شریف جو ہے ان کے ہاتھ میں نوٹ بک ہے، اور اوباما ہنس کے باتیں کر رہے ہیں، اور وہ یعنی ہر پوائنٹ انہوں نے نوٹ کرنا ہے، انہوں نے لکھنا ہے. اس میٹنگ کے بارے میں ڈاکٹر طاہر القادری کا بیان آ چکا ہے. ڈاکٹر طاہر القادری کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، ان کی پہلے بھی بہت کہی ہوئی باتیں جو ہیں وہ نوشتہ ادوار کی طرح صحیح ثابت ہوئی ہیں. مثلا انہوں نے کہا ہے کہ میاں نواز شریف اور جان کیری کے درمیان جو میٹنگ ہوئی اور اس کے بعد پریزیڈنٹ اوباما سے میٹنگ ہوئی، اس میں یہ طے پایا ہے کہ ڈرون حملے متواتر جاری رہیں گے اور وہ مارتے رہیں گے لوگوں کو. پاکستانی جو پالیٹیشنز ہیں یہاں پہ وہ واویلا کرتے رہیں گے اور اس کے بعد ان کو روکیں گے نہیں. انہوں نے کہا کہ ایران اور پاکستان کی جو گیس پائپ لائن ہے اس کو اب کوئی تندہی سے اس کو پرسو نہیں کیا جائے گا. یعنی یہ معاملہ کھٹیا میں پڑ گیا، اور آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو بتایا تھا 2 مہینے پہلے کس ملک کی وجہ سے خاص طور پہ یہ ہو رہا ہے. اور پھر پرائیویٹائزیشن، کون کون سی پاکستان کے ادارے ہیں جن کو پرائیویٹائز کیا جائے گا. میرے ساتھ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ محترم شیخ رشید احمد ہیں. اور شیخ رشید احمد کے متعلق آپ کو میں ایک بات بتاؤں کہ ان سے ہر وہ شخص ناراض رہتا ہے جو جاگیردار ہو، جو وڈیرا ہو، جو سرمایہ دار ہو، کیونکہ شیخ رشید احمد کی جو الفاظ ہیں، جو ان کی وکیبلری ہے، وہ ایک غریب پسے ہوئے مزدور، کسان اور محنت کش کی وکیبلری ہے. اور یہی شیخ رشید احمد کی خاصیت ہے کہ وہ پاکستان میں ایک بہت بڑی جو معصوم اور طبقہ جو غربت کی سیل کے نیچے پس رہا ہے، اس کی آواز اکیلے شیخ رشید جو ہیں اس وقت اٹھا رہے ہیں. شیخ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام مبشر صاحب. شیخ صاحب، ڈرون حملے بند نہیں ہو رہے، وزیر اعظم کے ایجنڈا اور اوباما کی میٹنگ کا ایجنڈا پہ بھی ڈرون حملے نہیں تھے، لیکن ہم سے جھوٹ بولا گیا کہ ڈرون حملوں کی بات کی جائے گی. نہ ڈرون کی بات ہوئی، نہ ڈاکٹر عافیہ کی بات ہوئی. ہاں، شکیل افریدی کی بات ہوئی ہے کہ اس کو کس طرح سے رہا کر کے امریکہ واپس بھیجا جائے. عوام سے اب بھی اتنا جھوٹ؟ عوام کو اسی قابل سمجھا جاتا ہے. اس عوام کو پتا نہیں تھا کہ ڈرون حملے نہیں رک رہے، پتا ہے ان کو ایسے ہی. بس اب کیا کہوں، کیا وہ عافیہ صدیقی آ رہی ہے پی کے 701 پہ کر سو واپس. سر جی، یہ سارا کھودا پہاڑ اور نکلا چوہا. میں نے تو ہاتھ کم رکھا، کیونکہ ابھی میں کہوں گا تو یہ لوگ کہیں گے کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس قوم کو نہیں پتا، یا 322 ملین جو ملے ہیں فنڈ انہوں نے ریلیز کیے ہیں، وہ تو ہمارے ہم نے پہلے یوٹیلائز کیے ہوئے ہیں. اور 1.6 بلین جو انہوں نے دیے ہیں وہ کیری لوگر بل کے رکے ہوئے ہیں، 2014 سے شروع ہوں گے، اور 300-400 ملین سالانہ کے طور پر یہ آپ کو ہدیہ کے طور پر پیش کیے جائیں گے. اس قوم نے کیا کرنا ہے آپ مجھے بتائیں، کہ اس قوم کو فرنٹ پیج پہ خبر مل رہی ہے کہ زعفرانی پلاؤ اور کدو کا سوپ اور آپ کھلا کرے دال. ہمارا کیا ہے دال کی پتہ نہیں کس کی صورت حال ہے. آپ مجھے بتائیں، مجھے تو شک ہے کہ یہ نومبر میں شمالی وزیرستان جائیں گے آپریشن کے لیے. اور نواز شریف صاحب نے بہت ظلم کیا ہے، میں ظلم کا لفظ استعمال کر رہا ہوں،
सोच समझ के कह रहा हूं कि आपने जब ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ का पोस्ट खाली हो चुकी थी, जब आर्मी चीफ ने अपना कह दिया कि मैं अब कैंडिडेट नहीं हूं, यू मस्ट हैव टू अनाउंस दीज रिस्पेक्टेबल पोस्ट, रिस्पेक्टेबल द टॉप इंपॉर्टेंट पोस्ट ऑफ द पाकिस्तान आर्म फोर्सेज। और अमेरिका जाने से पहले आप में क्या रुकावट थी? जिस शख्स ने आपको यह मशवरा दिया वो परले दर्जे का बेवकूफ है। अब पाकिस्तान को आप किस तरफ लेके जाएंगे मुझे बताएं, मुझे बताएं आप किस तरफ लेके जाएंगे, आपका एजेंडा क्या है? आप आएंगे यहां कपड़े तब्दील करने, सुहाना लेंगे, स्ट्रीम लेंगे, बात लेंगे, फिर आप लंदन चले जाएंगे। हम डेंगू में मर रहे हैं पिंडी में, जनाजे पे जनाजे उठ रहे हैं गलियों में, आप फिर आएंगे, फिर आएंगे नहाएंगे, फिर आप श्रीलंका चले जाएंगे, फिर आएंगे फिर नहाएंगे, फिर आप बैंकॉक चले जाएंगे। हम तो आपका सरप्राइज विजिट है, इस मुल्क को ऐसा प्राइम मिनिस्टर नसीब हुआ है जो पाकिस्तान विजिट पे आते हैं, एंड द होल रिजल्ट विल बी बिग जीरो, क्योंकि आप कंफ्यूज हैं, आप क्लियर ही नहीं है। और उन्होंने, मैं समझता हूं सिवाय के इस बात के कि आपने कहा कि स्ट्रेटजिकल डायलॉग शुरू हो गए, आप बिल्कुल ठीक हैं, इंडिया में फर्स्ट टाइम इलेक्शन पाकिस्तान से नफरत पर लड़े जा रहे हैं। आज वो राइजिंग इंडिया का स्लोगन नहीं है वहां, आज एंटी पाकिस्तान का स्लोगन है। और कौम की सूरत हाल यह है कि कौम को कुछ आप बता ही नहीं रहे। आप मुझे बताएं मजाकरात का आपने इतना ढंडोरा पीटा, क्या हुआ इस मजाकरात का? मुझे बताएं ये कौम के सामने, मुझे अलग इसलिए रखा कि शेख रशीद टीवी पे जाके बकबक करेगा। हाई ऑफिशियल मीटिंग में ये फैसला किया गया कि शेख रशीद को अलहदा रखो, एजाजुल हक को साथ रख दो, कहीं वो अकेला ही अमेना पड़ जाए। क्या अब मजाकरात में किसी ने राबता किया जी? मैं इन आने वाले 3 महीनों को मुबशर लुकमान साहब खौफनाक महीने देख रहा हूं। फरवरी तक ये खौफनाक महीने हैं क्योंकि गवर्नमेंट का कोई ऊंट ही नहीं बैठ रहा सीधा। एक फुल टाइम इस मुल्क में फिनांस मिनिस्टर की जरूरत है, मुंशी से फरागत हासिल की जाए। एक फुल टाइम फिनांस मिनिस्टर की जरूरत है, एक फुल टाइम फॉरेन मिनिस्टर की जरूरत है, एक फुल टाइम डिफेंस मिनिस्टर की जरूरत है। अगर ये यहां पे फॉरेन मिनिस्टर होता तो जॉन कैरी के दफ्तर पे चल के प्राइम मिनिस्टर को ना जाना पड़ता। प्राइम मिनिस्टर को, जॉन कैरी को चल के प्राइम मिनिस्टर के पास आना चाहिए था। अगर यहां फुल टाइम फॉरेन मिनिस्टर होता वो चल के जॉन कैरी के पास चला जाता तो कोई मजायका नहीं था। आप मुझे बताएं अगर कोई खबरियत है, आप यकीन जाने कि जिस वक्त मैं जल्दी सोने वाला आदमी हूं, मैंने कहा शायद कोई एक्सक्लूसिव खबर हो, सब चैनलों के मोरल बता रहे थे कि भाई खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा बाराने में, भाई इसी पे कौम खुश रहे, जाफरानी पुलाव और कीमा और दाल, हाँ जी खाओ दाल जड़ी निब्बे नाल, यही आपका मुकद्दर है। और हमें आपने ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है, 3 दिन अब बरतानिया के पीछे लगाए रखेंगे, फिर उसके बाद उधर लगाए। यार हमारा मसला अंदर से है, हमारे अंदर सीवियर क्राइसिस है। बिजली इतनी महंगी हो रही है, इतनी महंगी हो रही है मुबशर लुकमान साहब, ये 85-87% से जो रेवेन्यू कलेक्शन हो रही थी वो 70-71% पे चली गई है। 10% बिजली चोरी बढ़ गई है मुल्क में, और उसका कितने 100 अरब रुपए है, एक वो गर्दशी कर्जा क्या है, वो कर्जा है, वो कर्जा जो है जो हमारी जान पे यहां तक फंसा हुआ है, हमारी जान को ठोसे हुए है, वो फिर तैयार है, 32 पैसे फिर बढ़ाए हैं। और हमारी लोकल एडमिनिस्ट्रेशन का ये हाल है कि आज मैंने कमिश्नर को फोन किया कि बाज आ जाओ, मुल्क शहर में डेंगू से जनाजे उठ रहे हैं, आप हल्का बंदियां कर रहे हैं जी, मतलब कि इस मोहल्ले को इधर से काट दो, इस मोहल्ले को इधर से काट दो, इसको इधर से लगा दो, वो बलदेव मर्जी से लगा हो रही है ना जी, उन्होंने इसी तरह तो धांधली करनी है। हाँ जी, और किराए के घरों में बैठ के नक्शाबंदियां और हल्का बंदियां हो रही हैं। आज भी मैंने कमिश्नर साहब को कहा कि मत जुल्म करो, काफी हो गई, आगे 3 हलकों के नतीजे आए हैं। कराची में जिस दिन पंजाब में नतीजा आ गया 123 का, 125 का, 122 का, ये फिर हालात ये नहीं रहेंगे। शेख साहब मुझे इमरान खान ने 4 का दिया, मैं 50 हलकों को कहता हूं अंगूठे चेक किए जाएं। 50 क्या, मैं आपको बताऊं कम से कम 150 हलकों में धांधली हुई है, कैसी बात कर रहे हैं शेख साहब।
हमने तो कई इतनी लंबी लंबी वीडियो फुटेजेस भी दिखाई हैं, बट एनीवे दो सवालात मैं एक साथ जोड़ रहा हूं कि अगर आप देखें डॉलर की कीमत, देखें आटे की, बिजली की, पेट्रोल की, गैस की कमी और उसकी महंगाई, ये सब कुछ आप देखते हैं तो मैं आपको यकीन से कह सकता हूं कि जो 15,000 से 20,000 रुपए तनख्वाह लेने वाला है, हम उसको कह रहे हैं या तो तुम अपनी इज्जतों के सौदे करो खुदा न खास्ता, या तुम चोरियां और डाके डालो, क्योंकि 15,000 में तो चने की दाल भी नहीं तीन वक्त खा सकता इंसान। दूसरा सवाल यह है कि हुकूमत में आने से पहले मियां साहिबान दोनों ने बार बार कहा था कि लूटी हुई दौलत मुल्क में वापस लेके आएंगे, और शहबाज शरीफ ने तो यहां तक तकरीर में कहा था कि लोड शेडिंग ना खत्म हुई तो मेरा नाम बदल दें। पता नहीं, ये नहीं उन्होंने बताया था कि मेरा नाम क्या रखें, करीमुद्दीन बिलग्रामी रखें, मोहम्मद अब्दुल जब्बार रख दें, क्या रखें। लेकिन और फिर कभी उन्होंने कहा जरदारी को बालों से पकड़ के हम सड़कों पर घसीटेंगे, कशकोल तोड़ने के दावे किए गए, इनमें से कुछ भी नहीं हुआ। फैक्ट यह है शेख साहब, आप भी लंदन जानते हैं, आपके भी बड़े वहां पे फैंस हैं, इल्फर्ड में कितनी नई बिल्डिंग्स जो हैं वो मियां ब्रादरान ने खरीद ली हैं, और कितनी कितनी मंजिला बिल्डिंग्स हैं। ये लूटी हुई दौलत वापस आएगी, और ये 15,000 रुपए वाला ये क्या करे, खुदकुशी कर ले। अब मुबशर लकमान साहब, मैं आपको क्रैक करूं पहले माजरत के साथ, 15,000 तो 1-2% लेते होंगे, ये बहुत बड़ी तनख्वाह बता रहे हैं। मैंने चैलेंज किया है इस टीवी पे कि 4200 रुपया रेडियो पाकिस्तान में आरजी मुलाजमीन की तनख्वाह है, अगर परवेज रशीद इसको गलत साबित कर दे मैं सुबह जाके कौमी असेंबली, वैसे ही मैं तंग हूं इससे स्पीकरों में, मैं सुबह जाके छोड़ दूंगा ऐसे सब। 4200 रुपया तनख्वाह है सैकड़ों हजारों लोगों की रेडियो पाकिस्तान में, प्राइम मिनिस्टर हाउस के सामने एक सड़क है दोनों के दरमियान, 15,000 रुपया क्या बात कर रहे हैं। अमूमी तौर पर 7 से 10,000 रुपया तनख्वाह है, 15,000 रुपया किसकी तनख्वाह है जी, 15,000 रुपया तो बड़ी है याशी वाली तनख्वाह है। और इस मुल्क में जितना क्राइम हो रहा है, जितने मसले हो रहे हैं, ये मुल्क रियो डी जनेरो और सैन पाउलो और बैंकॉक और हो ची मिन्ह सिटी बनता जा रहा है। इस मुल्क में जिंदा रहने के लिए एक वो लोग हैं जिनको दौलत का कोई हिसाब नहीं, डॉलर 125 का भी होगा तो उनके वारे नहीं आ रहे हैं जी। आप सिर्फ लंदन के खेल रहे हैं, क्या आपको दुबई के 2 टावर नहीं नजर आ रहे, क्या आपको स्पेन नहीं नजर आ रहा, सऊदीया नहीं नजर आ रहा। और ये सऊदीया एक जो डिफरेंट स्टैंड ले रहा है इस दौरान अमेरिका के बारे में, मैं समझता हूं एक डिफरेंट सियासत बदल रही है, यहां हलचल है इस इन 3-4 महीनों में जो मैंने आपको फरवरी तक की डेट दी है, इस मुल्क में हलचल होने जा रही है। लेकिन शेख साहब, फाइनेंशियली तो टोटली लॉस। मुझे जो बात समझ नहीं आ रही है, माजत के साथ आपको मैं कथा कलामी कर रहा हूं कि असल में मैं गैप के बाद आया हूं और कई चीजों को मैंने देखा नहीं है, लेकिन मैं एक हिसाब लगा रहा था अभी और मेरी पूरी रिसर्च टीम हिसाब लगा रही थी, पूरी दुनिया के डेमोक्रेटिक वर्ल्ड के जितने सदर या वजीर आजम हैं, मियां नवाज शरीफ उनमें सबसे ज्यादा अमीर आदमी है। पूरी दुनिया में डेमोक्रेटिक वर्ल्ड में जितने भी घर हैं उनमें सबसे बड़ा घर जो है जाती वो मियां नवाज शरीफ का है, और भीख हम मांगने कहां जा रहे हैं। तो दौलत किसकी बाहर से आनी चाहिए यहां पर, आपकी मेरी किसकी? मुर्शिद साहब, मैं मिनिस्टर इन्वेस्टमेंट रहा हूं नवाज शरीफ साहब के साथ, और जो वजह लड़ाई बनी इसहाक खान की जब इन्होंने मेरी जगह पे इसहाक डार साहब को लाए, वो मुंशी डार को, और इस है जी मुंशी डार को, जब मुंशी साहब जब मुंशी साहब को लाए तो इसहाक खान ने उसे कहा कि भाई शेख रशीद ने कोई कारखाना नहीं लाना, ने कोई लोन नहीं देना, कुछ देना नहीं है, तुमने कम अज कम काम को समझता है, तुमने उसे क्यों चेंज कर रहे हो। उसने कहा जी इंटरनेशनली सारी दुनिया में कॉन्फ्रेंसेस इन्वेस्टमेंट की मैंने की, उस वक्त ये माहौल नहीं था। आज हर आदमी ये पूछता है कि एक जाली दवाखाना खोला हुआ है स्टॉक एक्सचेंज का, ये मंशा ने और ककील डैडी टाइप और दाऊद चाऊद ने फ्रॉड खाना खोला हुआ है मनी लॉन्ड्रिंग का। बाबा पाकिस्तान में कौन इन्वेस्टमेंट लाएगा? आप ले नवाज शरीफ हल्फ पे कहे कि मेरी जितनी दौलत है, आसफ जरदारी हल्फ पे कहे, असवंद यार हल्फ पे कहे कि मेरी जितनी दौलत है मैं बाहर से ला रहा हूं, आप देखें इस मुल्क का रंग ही बदल जाए। और जितनी स्विट्जरलैंड में आप इकवामे मुत्तहिदा में जाएं, यूनाइटेड नेशन में जाएं कि ये लूटी हुई दौलत वापस लाओ, क्या फायदा है ऐसे नैब का? मुझे बताएं इस कौम का मजाक और पैसे जाया होंगे, क्या वो हदूद क्या वो देबिया मिल का केस करेगा, इत्तेफाक फाउंड्री का केस करेगा, वो सरे महल का केस करें? ये मिले हुए हैं जनाब, ये मिले हुए हैं। मैं खुदा को गवाह कह के कहता हूं कि पीपल्स पार्टी को
कोई अपोजिशन का रोल अदा नहीं करेगी। बेटे ने आके फुलझड़ियां चढ़ाई हैं बिलावल ने, मैं बच्चा उस पर तबसरा नहीं कर सकता। जिसका बाप यह कहता है कि बढ़ाओ नवाज शरीफ कदम, हम तुम्हारे साथ हैं, यह वो नारा जो मुस्लिम लीगी लगाया करता था, यानी फ्रेंचाइजी बेच दी है, जैसे वो कोई फॉरेन का फास्ट फूड होता है, उसने कहा ले जाओ पीपल्स पार्टी जहेज, मैं जा रहा हूं दुबई, आऊंगा ओकेजंस पे। देखिए पाकिस्तान की मोस्टली सियासत दुबई और लंदन में शिफ्ट हो चुकी है, सऊदी अरेबिया भी, हर पार्टी का है जी, सऊदी अरेबिया भी है, फिजिकली सऊदी अरेबिया भी है। लेकिन देखें सऊदी अरेबिया की बात तो देखें, उन्होंने इनवाय भेजे हैं चार मुल्कों ने कि मुशर्रफ को भेज दो, सऊदी अरेबिया भी शामिल है, चीन भी शामिल है, अमेरिका भी शामिल है, तुर्की भी शामिल है, यूएई भी है। सो यहां वो अदालतों के रकड़े में आ चुके हैं, वो नहीं जा सकते यकीनन जब तक अदालतें उन्हें फ्री ना करें। ये करेंगी फ्री, क्या केस क्या है, फ्री करेंगी ये, मुझे नहीं मालूम, वरना बहुत सारे लोग फंसेंगे। ये बात की बात है, एक अदालतों का मसला, मैं इस पर ज्यादा नहीं जानता, फैसला अदालतों के पास है। जो बात मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूं, ये खानदान अपनी जात का खानदान है, आप देखेंगे इनके वजीर भी इनसे अनकरीब नफरत करना शुरू हो जाएंगे, काफी दबे अल्फाज में शिकायतें भी कर रहे हैं, बहुत दबे अल्फाज में हमसे आप शिकायतें करते हैं, जरूर करते होंगे जी, जरूर करते होंगे। जब मैं असेंबली में तकरीर करता हूं, मैं देखता हूं तो सबकी नजरें, एक चमक है उनकी आंखों में, वो कहते हैं मैं ठीक कर रहा हूं। अभी तक इस असेंबली की कार्रवाई गैर आइनी है, मैंने चीख चीख कर कहा कमेटियां बनी है, 30 दिन के अंदर कमेटियों बनने के बाद कमेटियों के चेयरमैन बनने जरूरी है, कोई चेयरमैन नहीं बनाया कमेटियों के, कोई इलेक्शन नहीं हुआ, कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है, ना अपोजिशन बोल रही है ना गवर्नमेंट बोल रही है, भाई जान आपका इलेक्शन भी उसके ऊपर सवालिया निशान है, ये अवाम का नहीं, फखरुद्दीन इब्राहिम का मैंडेट है, जिनको कुछ अदालतों ने मैंडेट दे दिया, यानी आर्टिकल, मैं फिर आपसे अर्ज करता हूं ये IMF का मैंडेट है, ओके ये IMF का मैंडेट है। फखरुद्दीन बेचारे ने क्या, उसे तो मैंने पहले कहा था इस मुल्क में देखें सरताज अजीज साहब नाराज ना हो, फाइल उठा के गए हुए हैं साथ, उस गोलगप्पे वाले से तो लाख दर्जे बेहतर था, गौस अली शाह 1 करोड़ दर्जे बेहतर था, गोलगप्पे नहीं शेख साहब दही बल्ले, मुझे आप बताएं दही बल्ले, दही बल्ले अला गोलगप है जी, यानी वो ऐसा सदर दिया कि जो एम्बेसियों को बुला के वीजे की रिक्वेस्ट करता है, एक ऐसा सदर दिया जो एम्बेसियों को कहता है कि जनाब अली मुझे दावत पर बुलाओ, यानी एम्बेसियां भी उसको इस काबिल नहीं समझती, इस मुल्क का सदर है कि उसको दावत पे बुलाएं, यानी किस कदर अफसोस का मुकाम है। वो ये नहीं, वो हो सकता है ये सोचती हो ना कि ये एक तरफ हम इसको बुलाएं, दूसरी तरफ ये केटरिंग के ठेके मांग ले हमसे, कोई फिर क्या करें अब मैं बनी। शेख रशीद हमारे साथ है, हमारे साथ ही रहेंगे, एक छोटी सी ब्रेक के बाद मैं आता हूं, अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद, ठीक है ब्रेक। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। एक अमेरिकन अखबार वॉशिंगटन पोस्ट, बड़ा माया नाज अखबार है, उसने एक दावा किया है कि पाकिस्तान में होने वाले ड्रोन हमले जो हैं उनका इल्म पाकिस्तानी हुकाम को भी था, बल्कि अक्सर उनको पहले ब्रीफ किया जाता रहा है और उनसे इंटेल शेयर की जाती रही है। और वॉशिंगटन पोस्ट ने यह भी कहा है कि जो डिप्टी डायरेक्टर CIA के हैं वो हुसैन अकानी को खासतौर पर एम्बसी में जाके ब्रीफ करते थे कि किस किस जगह पे हम ड्रोन हमला कब कब करने वाले हैं, और ये कहना कि सिर्फ अमेरिका कर रहा है ये बिल्कुल सही बात नहीं है। शेख रशीद हमारे साथ हैं इस वक्त। शेख साहब बात पता है क्या, मैंने आपसे खुल के एक सवाल पूछना, और मुझे पता है कि आप जो है ना मुझे पूरा खुल के जवाब देंगे। बड़े दुख वाला सवाल है कि वजीरिस्तान में जो मेरी इत्तलात है 275 ऐसे अफराद शहीद हुए हैं जिनकी उम्र 4 साल से भी कम है, यानी कमसन बच्चे हैं, जिसमें 3 महीने की उम्र का भी बच्चा शहीद हुआ है। अब वो कितने बड़े दहशतगर्द थे, उन्होंने क्या क्या प्लॉट किया था, ये तो मेरी अकल से बाहर है, लेकिन क्या ये पूरे 18 करोड़ अवाम के मुंह पे एक थप्पड़ नहीं है कि हम लोग सिर्फ बातें कर लेते हैं लेकिन हमारे खाने नहीं खत्म होते, हमारी दावतें नहीं खत्म होती? क्या 18 करोड़ अवाम एक बारी उठ के अपने खुद साख्ता लीडर को ये नहीं कह सकता कि इनफ इज इनफ, अब कोई मासूम जान नहीं जाएगी, हम यानी बगैर बिजली के रह सकते हैं, बगैर पेट्रोल के रह सकते हैं, भूखे रह लेंगे, लेकिन बेइज्जती और बेगैरती की जिंदगी हमने नहीं गुजारनी, क्या ऐसा दिन कभी आ सकता है शेख साहब?
ख्वाब ही है, कौम का मोराल या है, कौम मिन असल कौम एक अवाम हमाम में है, एक जुमा बाजार लगा हुआ है, संडे मार्केट बन चुके हैं हम। जब तक मुझ पे ड्रोन नहीं गिरेगा ना, मैं ड्रोन की हकीकत से वाकिफ नहीं होगा। सही कह रहे हो। मैं ऐसी बेहिसी कौम में देखता हूं, ऐसी बेहिसी देखता हूं कि अगर मेन रोड पे अगर कोई एक्सीडेंट पड़ा, आदमी जख्मी पड़ा हुआ है, आप यकीन जाने लोग उससे गुजर रहे हैं। लोग उस वक्त समझते हैं जब इस मुल्क में सोच ये पैदा हो गई है कि अगर जो कुछ पड़ोस में हो रहा है उससे ये बेखबर रहना चाहते हैं। इस तरह कौमें नहीं जिंदा, मैं नहीं समझता ये मुल्क इस तरह चल सकता है। देखें ड्रोन्स तो उनका तय है कि वो फुट सोल्जर्स पे नहीं जाएंगे। अफगानिस्तान से अगर वो जा रहे हैं, इन केस वो जा रहे हैं, ये भी फैसला नवंबर में होगा। देखो ना, अभी तो करजई का इलेक्शन जो है वो लड़ नहीं सकते, वहां कंधार वाला आता है या दूसरा आता है, आगा आता है, कौन कैंडिडेट होता है और वहां तालिबान की क्या सूरत हाल बनती है। ये ना हो कि ये भी चले जाएं और हम भी फंस जाएं, और यकीन मुझे यही है कि हम रोज फंसते जा रहे हैं, माशी तौर पे, सियासी तौर पे, जुग्राफियाई तौर पे, और इतने तनहा होते जा रहे हैं मेरे ख्याल में कि अब हमें सिर्फ अपने इंटरेस्ट हैं और हम उन मुल्कों में सिर्फ बिजनेस करने जा रहे हैं जहां अब कमीशन जिंदा है, जहां अंडर द टेबल पैसे मिल रहे हैं, और उन बिजनेस उस मुल्कों में हमारी कोई राबते नहीं है जहां लोग फेयर है, जो आपकी असूली कमीशन है 3% 5% अगर वो आपको मिले वहां आप बिजनेस नहीं करें, जहां लंबे गप्फे लगे वहां आप जाना चाहते हैं। और इनसे पूछ लें इन्होंने क्या कार्रवाई की है, इनकी क्या सोच है, इनकी क्या पॉलिसी है। माजरत के साथ अर्ज करना चाहता हूं, ये IMF से जो मुंशी साहब ने वायदा किया है और जो इन्होंने डॉलर इकट्ठे करके महंगाई का दौर किया है, अगर ये अपनी करेंसी को स्टेबल कर देते, अगर किसी उधर अल्लाह देता मौला देता, स्टेबल हो जाए तो बड़ी बात है, करेंसी को कैसे स्टेबल करेंगे ये? देखिए अगर नहीं करेंगे तो गरीब तो किस हद तक आखिर तक जाएगा जी? मुझे नहीं पता, लेकिन शेख साहब फर्स्ट टाइम लोगों ने मुझे फोन किया कि हम खुदकुशी करने को हमारे मीटर उठा के ले गए हैं। आप खुदकुशी तो जी इस जिंदगी से बेहतर ही है इस मुल्क में। अब देखें क्वालिटी ऑफ लाइफ और लंबी जिंदगी, क्वांटिटी ऑफ लाइफ से क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर है। अब क्वालिटी ऑफ लाइफ क्या है इस मुल्क में, हमें अपने से नीचे वाला आदमी नजर ही नहीं आ रहा। हम बता रहे हैं टीवी पे कि 6 लाख रुपए का बैड़ा खरीदा गया, 14 लाख रुपए के जनाब अली कराची में। ये सब वो लोग हैं जो मार्केटिंग कर रहे हैं अपने नामों की, खुदा के नाम को साथ लगा के। फैक्ट ये है कि पाकिस्तान में जो सबसे ज्यादा खतरनाक सूरत हाल है कि ये 20 लाख नौजवान जो हैं, आपकी GDP इसका मुकाबले में होगी? कभी नहीं हो, इनसे तो नहीं होगी जी। आप मुझे बताएं क्या काम है वजीर खजाना का के, मुंशी साहब का के, जहां नवाज शरीफ जाए वहां चल पड़ता है? और भाई और रिश्तेदार भी हैं, क्या बात हो गई है, पूरी फैमिली जाती है। अगर बेगम साहिबा जाके 50,000 पाउंड के लुई वुटन के वो जो बैग्स खरीद लेती है तो क्या प्रॉब्लम है, क्या मुजायका है? अब बात यह है, दो चीजें जो मैंने पूछनी है आपसे, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने खुद कह दिया कि PIA की निजकारी जो है उसमें एक मखसूस शख्स को फायदा पहुंचाया जा रहा है। वो मखसूस शख्स कौन है? मियां मोहम्मद मंशा, जिसको पहले भी कई दफा फायदा पहुंचाया गया, अब भी पहुंचाया जा रहा है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया। ये नहीं कहा कि इसको खत्म करो, इसको रोको, बस एक आगे टिकर आ गया, खबर आ गई, बिजनेस रिकॉर्डर ने छाप दिया, अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। और दूसरा सवाल यह है कि क्या पापा की रिटायरमेंट के बाद क्या अरसलान इफ्तिखार पे बंद केसेस जो हैं खुल जाएंगे? देखें जो आदमी, मैं किसी का नाम नहीं लेता, मुबशर लुकमान साहब, राजकुमार का तो ले सकते हैं, वो तो जो जो आदमी रिटायर होता जाएगा वो अजीब कश्मकश का शिकार होता जाएगा। मैं सबके लिए यह पैमाना रख रहा हूं, क्योंकि इन्होंने बल्दियात की डेट रखी है 11 यानी 2-3 दिन पहले चीफ जस्टिस के रिटायरमेंट से। कोई इनकी नीयत जो जिस किस्म की ये हल्का बंदियां कर रहे हैं ये इनके गले पड़ जाएंगी, जिस किस्म के हालात पैदा कर रहे हैं और जो इन्होंने मुझे कंटेम्प में बेशक अंदर कर ले कोई, मैंने इमरान खान को मैसेज ये दिया था कि बल्दियाती इंतखाब प्लीज दिसंबर के बाद करवाना, अगर यही सब कुछ रहे तो तुम वही होना जो जनरल इलेक्शन में हुआ। आप एग्री करेंगे इस बात से? सर जी ये हुकूमत तो बहुत सारे मंसूबे सोचे बैठी है कि नया चीफ आ जाए,
चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ जस्टिस, उसके बाद हम फैसले करेंगे। जो आप नजकारियों की बात की है, इनमें वो जुर्रत ही नहीं है, इनको पता ही नहीं है सूरत हाल क्या है। जो जहाज जहां खड़ा है, मुबशर लुकमान साहब मैं सियासत छोड़ दूंगा, अगर ये नजकारी पे गए, ये टूटे फूटे जो खिलौने रह गए ना, कण टूटे किस्म के जहाज, ये कभी कभी जो जोश खा के उड़ जाते हैं, ये जो जहाज अगर ये गए प्राइवेटाइजेशन के लिए, निजकारी के लिए, जो जहाज जहां खड़ा है वहां रुक जाएगा, जो ट्रेन जहां खड़ी है वहां रुक जाएगी, और ये रेलवे के मजदूर शादमान से लेके और माल रोड तक, और माल रोड से लेके कैरेज फैक्ट्री तक, एक ऐसा समय होगा कि इनके बड़ों से नहीं संभलेगा। इन्होंने वो पुराने वक्त देखे हैं, अभी अभी ये इनकी अपनी अपोजिशन है, ये सारी मिली हुई अपोजिशन है। इंशाअल्लाह ताला 10 मुहर्रम के बाद शेख रशीद निकलेगा, अगर भूखे नंगे बेरोजगार निकलना चाहते हैं, इलेक्शन के उम्मीदवार नहीं, इलेक्शन के उम्मीदवारों के लिए और लीडर हैं। फिर मुझे ये सारे ताना देते हैं जी कि ये अकेला जर्नैल है, इंजन एक ही काफी होता है, डब्बे टूटे फूटे साथ चल पड़ते हैं। मैं आपको यकीन से कह सकता हूं कि मैं उन बेरोजगारों की आवाज बन के निकलना चाहता हूं जिनकी इस मुल्क में कोई आवाज नहीं है, पेंशन वालों की कोई आवाज नहीं है इस मुल्क में, जिनके अदारे नजकारी करने जा रहे हैं। ये लोग दूसरे चला सकते हैं तो ये लोग नहीं चला सकते। कोई अपॉइंटमेंट ऐसी नहीं हो रही जो इनकी जात से वाबस्ता ना हो, कोई बंदा अदारे में ऐसा नहीं लग रहा। शेख साहब मैं आता हूं इस बात जो इनके साथ, मैं एक बात मैं भी कहना चाहता हूं ब्रेक पे जाने से पहले, वो ये है कि अगर निजकारी से प्राइवेटाइजेशन से इतना ही फायदा है तो प्लीज फेडरल कैबिनेट को भी प्राइवेटाइज कर दें और नेशनल असेंबली और सेनेट को भी प्राइवेटाइज कर दें, कारकर्दगी बेहतर ही हो जाएगी। पुलिस को भी प्राइवेटाइज कर दें, सबको प्राइवेटाइज कर दें, ताकि प्राइवेटाइजेशन का इतना फायदा है तो फिर ये भी इनके भी फायदे हम उठा लें। एक ब्रेक के बाद, टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक फ्रॉम ब्रेक, शेख रशीद हमारे साथ थे। शेख साहब आजकल सोशल मीडिया पे एक बहुत डिमांड चल रही है और बहुत यंगस्टर्स जो है ना, यूथ सोशल मीडिया की, वो मुझसे एक ही सवाल करते हैं और वो मुझे रिक्वेस्ट करते हैं, यानी एज अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, नॉट एज एन एंकर ऑफ एआरवाई टेलीविजन, मैं ये एज अ सिटीजन एक बात कर रहा हूं आपसे कि इमरान खान, शेख रशीद अहमद और डॉक्टर ताहिरुल कादरी, अगर ये तीनों इकट्ठे हो जाएं तो इस मुल्क में वाकई करप्ट निजाम की तब्दीली जो है वो एक सही तरीके से की जा सकती है। क्या आने वाले दिनों में आपको ऐसा लगता है कि ये तीनों लोग इकट्ठे हो सके पाकिस्तान को बचाने के लिए? इन तीनों लोगों को इकट्ठा होना चाहिए, बल्कि सारी अपोजिशनों को इकट्ठा होना चाहिए। अपोजिशन तो आई नहीं कोई, जो दो नंबर की है अपोजिशन, जो दो नंबर की है। देखें मैं अर्ज करूं, मैं इमरान खान साहब से दो मीटिंग्स इस सिलसिले में कर चुका हूं और मुझे अगर वक्त मिला तो मैं ताहिरुल कादरी साहब से बाहर जाके भी बात करने के लिए तैयार हूं। ये ना हो कि लोग निकल पड़े और आपको पीछे आना पड़े, और उस वक्त फिर इस लोगों का अपना लीडर होगा, एक यंग रेवोल्यूशनरी लीडर होगा, 30, 35, 38, 40 साल, और निकले कौम उसके पीछे, हम पीछे इनके निकलने के लिए तैयार होंगे। शेख रशीद जहनी तौर पर तैयार है कि 10 मुहर्रम को निकलेगा, मेरे लिए एजाज होगा कि मैं इमरान खान और ताहिरुल कादरी के पीछे निकलूं। शेख साहब मुझे एक बात बताएं कि पाकिस्तान का नौजवान जो है अपना हक, अपना मुल्क किस तरह कब्जे से छुड़ाए, जैसा प्लॉट पे कब्जा हो जाता है, सबको जाता है लगता है इस मुल्क पे कब्जा हो गया सियोनी ताकतों का, हम किस तरह से अपना मुल्क वापस लें? बजी या मरें या मर जाएं, ये माफिया बहुत स्ट्रांग हो चुका है। देखें हर अदारे पे लोगों का कब्जा हो चुका है, सारे ही अदारे तबाह हो गए। मैं पहली दफा मुबशर लुकमान साहब आपके प्रोग्राम में कह रहा हूं, इससे पहले मेरी राय नहीं थी, मैं तन्हाई में सोच सोच के इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि हर अदारे की एबिलिटी और क्वालिटी डैमेज हो गई है, क्योंकि लीडरशिप जो है उस अदारे की वो उसने डिलीवर नहीं किया, उसकी क्वालिटी जो है वो इतनी उस सतह की नहीं रही, अमूमी किस्म की हो गई है, एवरेज हो गई है। जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीडरशिप के लोग हैं वो नायाब हैं, वो कमयाब हैं, और वो लोग आगे लाए जा रहे हैं जो इस मुल्क में शख्सी हुक्मरानी, जमहूरियत के अम्ब्रेले नीचे उगने वाले डिक्टेटरों की सोचों को तहफ्फुज़ दे रहे हैं। कौम सारी धूप में है और इन डिक्टेटरों के लिए छांव के माहौल पैदा किए जा रहे हैं। ऐसा नहीं होगा इंशाल्लाह, मुझे उम्मीद है। मैंने आपको कहा कि फरवरी तक ये फल पकेगा, ये लोग नहीं दे सकते बिल,
ان کے ذہن میں خمار ہے، ان کو ایک نظام جو یہ دیکھ کے آئے ہیں 10-12 سال تک جس میں آدمی اشارہ کرتا ہے تو فیصلہ ہو جاتا ہے، نہ وہ اس قابل ہے، نہ ان میں صلاحیت ہے، نہ ان کا کوئی ہوم ورک ہے۔ میں ذمہ داری سے یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اسمبلیاں غریب کے لیے کچھ ڈلیور نہیں، وہ خود دیکھ رہی ہیں جس میں وزیر ہی نہیں آتا جواب دینے۔ آپ بشیر لقمان صاحب دیکھیں، میں نے اس دفعہ سوال نہیں ڈالا، آج بھی میں قومی اسمبلی گیا تھا، میں نے کہا دیکھوں کیا صورت حال ہے، انہوں نے کہا شیخ صاحب، میں نے کہا جس سوال کا جواب ہی نہیں آنا۔ دیکھیں اسمبلی میں سپیکر کا ایک ہی کام ہے، مجھے اٹھا کے اس سیٹ سے اس پہ کر دے، اس سے اس پہ کر دے، تاکہ میری آواز سنی نہ جا سکے۔ کیا ہے وہ ڈبیٹنگ کلب ہے، اتنا پیسہ ہم ضائع۔ اب میں یہ کوئی کہوں گا تو لوگ کہیں گے میں جمہوریت کے، میں جمہوریت کے خلاف نہیں بات کرتا، یہ ملک جمہوریت اغوا ہو گئی ہے بن رضا سے، اس رضا میں عوام بھی شامل تھے، یہ اغوا بن رضا ہوا ہے، اغوا بل جبر نہیں ہوا۔ اور اس دھاندلی میں اغوا بن رضا اس لیے کہتا ہوں کہ فضل الرحمان نے کہا ہے کہ دھاندلا ہوا ہے، آصف زرداری نے کہا ہے کہ راجن پور پہ لٹ گئی ہماری ساری جمہوریت، عمران خان نے کہا ہے جناب ہم الیکشن مانتے ہیں، ریگنگ کو نہیں مانتے۔ کوئی سیاستدان ایسا نہیں ہے جس نے تھو نہیں کی اس الیکشن کے ریزلٹ پہ اور اس کو دھاندی، لیکن سارے اس جگہ بیٹھے ہوئے ہیں، سارے اس کو اس الیکشن کو تسلیم کر رہے ہیں، بلکہ کئی لوگوں نے فونوں میں مبارکبادیں ٹکائی، جاتی عمرہ میں مبارک ہو، قلعہ دوارکا آپ نے فتح کر لیا اور 2 تائی وزارتیں آپ نے لے لی ہیں، 2 تائی ووٹیں آپ نے لے لی ہیں، ریزلٹ کیا جی؟ ابھی تک بین لگی ہے 5 مہینے سے سرکاری نوکریوں پہ، کلرک کی نوکری نکلے گی، اسسٹنٹ کی نکلے گی، ڈائریکٹر اور جو کمپنی کے ہیڈ ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں 80 سال کا بھی، یہ نوا فیشن آیا ہے اس شہر اس ملک میں، نواز شریف کے دور میں ایک نیا فیشن آیا کہ سینئر سٹیزن اوور 80s آر مور اٹریکٹو دین ینگ کراؤڈ آف 30 to 50۔ کچھ کر نہیں سکتے نا، پیمپر پہن کے بیٹھ جاتے ہیں، لارج سائز پیمپرز بس، ہاں تو کر نہیں سکتے نا کوئی۔ یہ ایک نیا ماحول بنا نواز شریف کی حکومت کا کہ 80 سال سے اوپر والا اور تعلیم بالغان کا ایڈ ہے، وہ صدر ہوگا، وہ فارن منسٹر ہوگا، وہ الیکشن کمیشن ہوگا، وہ اور جتنے نئے ہیڈ آ رہے ہیں اداروں کے، ان کو کہا عمر کی کوئی حد نہیں، قبر میں لاتے ہوں تب بھی قبول ہے، سانس چلنا چاہیے بس، اگر سانس چل رہا ہے تو آپ ٹھیک ہیں، کیونکہ فیصلہ تو ایک شخص کا ہے نا سر جی، فیصلہ ایک شخص کا ہے۔ اگر اس ایک شخص کا بس چلے، اگر اس ایک شخص کا بس چلے تو وہ چیئرمین سی بی آر بھی خود بن جائے، وہ چیف جسٹس بھی خود بن جائے، وہ سب کچھ ہی خود بن جائے، شیخ صاحب ابھی بھی وہی ہیں۔ تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس، شیخ رشید احمد تھے۔ جانے سے پہلے میں ایک دفعہ دوبارہ آپ کو پرومو دکھانا چاہتا ہوں ڈرون اٹیکس کے اوپر، اس ڈاکیومنٹری کا جس کی پروڈیوسر ایگزیکٹو پروڈیوسر جمائمہ خان ہے، اور یہ تمام پاکستانیوں کے لیے اب لمحہ فکری ہے کہ باہر بیٹھے ہوئے غیر ملکی جو ہیں، جو پاکستانی نہیں ہیں، جن کا یہاں پہ سٹیکس بھی نہیں ہے، وہ اتنی شدت سے اب سمجھ رہے ہیں کہ ڈرونز غلط اور غیر انسانی اور انسانیت سوز سلوک ہے، تو ہم کیوں نہیں اس پہ اکٹھے ہو رہے؟ واچ دس اینڈ انٹل منڈے، اللہ حافظ، اور یاد رکھیے گا کہ منڈے کو عمران خان چیئرمین تحریک انصاف ہمارے ساتھ ہوں گے یہاں پہ۔175 children had already been murdered by US drone strikes in Pakistan. One of the things we heard from several people is that they didn't know what America was before drones. And now what they know of America is drones and terror. 6 seconds before missile impact, something runs around the building. I believe there was a child killed.